हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर साहिबजीत राला। टुडे वी विल स्टडी द नेक्स्ट रिएक्शन ऑफ एल्डिहाइड एंड कीटोन, दैट इज द रिएक्शन ऑफ एल्डिहाइड एंड कीटोन विद अमोनिया। सो लेट्स स्टार्ट द रिएक्शन एंड देन वी विल स्टडी द मैकेनिज्म। लेट वी हैव हियर एसिटाल्डिहाइड, दिस इज द CH3 सी डबल बॉन्ड ओ एंड हियर इज एच। व्हेन वी विल ऐड हियर दिस अमोनिया, therefore what we will get here, we will get this one as product. This is called here acetaldehyde, और यहाँ पे ये हमारे पास क्या है, acetaldehyde। तो ये हमारी जो है simple reaction है कि how this aldehyde and जो है और ketone की reaction मैं भी बताऊँगा, लेकिन this is the just reaction of aldehyde with ammonia. So let's start the mechanism of this reaction. Let we have here acetaldehyde and we will add here ammonia. Ammonia ke paas yahan pe lone pair present hai. So what will happen here? This carbon is more electronegative than that of this carbon. So it will draw the electronegativity toward itself and this pi bond will break. And this oxygen carry negative charge and this carbon carry positive. This carbon will carry positive and therefore this lone pair will attack on this carbon. Now what we will get here? We will get here the CH3, here is H and here is O, this oxygen carry now with charge negative, and here is the NH2. Nitrogen has donated its lone pair to this carbon and that's why this nitrogen will carry now with charge positive. This NH3 are here, so this NH3 I have written like this way. Now this nitrogen has donated its lone pair and that's why it's carry positive charge. So now nitrogen being an electronegative element do not acquire the positive and therefore it withdraw the electrodensity toward itself. So therefore it withdraw the electrodensity toward itself and therefore this positive charge of this nitrogen will finish and this H will carry positive and therefore this H positive will attach with this O negative. Now see here that what we will get here, this is the CH3 and here is H. Here is OH and here is the NH. यहाँ पे NH2 है, so therefore I have written this like this way. This is NH2 like this way. Now what will happen here? Now this carbon and oxygen from here the hydroxyl group will remove, and as we know that this electronegativity of this oxygen is more than that of this carbon. Therefore, ये this यहाँ से OH negative जो है remove हो जाएगा and this carbon carry positive and this bond will now shift here and this OH negative and this H positive will carry, H will carry positive charge because this bond pair has this bond has donated electrodensity to this carbon and nitrogen between the nuclei and that's why this H will carry positive charge and therefore this H positive and OH combine and we will get here water and therefore we get here CH3, here is H double bond, here is N and H, which is called here acetaldehyde. So this is the first reaction, that how the acetaldehyde react with the ammonia to give the product. Now similarly there will be the reaction of ketone, nothing change here. We have to just take here the this is H, instead of this H we have to write here methyl, and everything and every step is the same, and this that will be the reaction of the acetone. Let we have here CH3 C double bond O CH3, and when this ammonia is added, so therefore by the same mechanism what we will get here, we will get CH3, here the C double bond, here is NH. So this will be the product by the same mechanism. Now student, very important is that here, यहाँ पे correction discuss हम करेंगे. Let we have the formaldehyde CH3CHO, the 6 molecule of formaldehyde when react with the 4 molecule of ammonia. So therefore what we will get here, we will get this molecule which is called here urotropane. This is very important. This is the urotropane and with the loss of 6H2O. This urotropane has a medicinal application. So this is used as the medicine in the treatment of urinary infection.
तो ये जब हमें यूरिनरी इन्फेक्शन होती है तो दिस इज यूज इन द मेडिसिनल पर्पस. सो व्हाट एग्जैक्टली द रिएक्शन हियर, दिस फॉर्मेल्डिहाइड रिएक्ट विद द 4 मॉलिक्यूल ऑफ अमोनिया, 6 मॉलिक्यूल ऑफ फॉर्मेल्डिहाइड, 4 मॉलिक्यूल ऑफ अमोनिया एंड दिस इज कंबाइनिंग टुगेदर टू गिव द यूरोट्रोपिन. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट हियर कि दिस इज यूज एज द मेडिसिनल कंपाउंड. नाउ दिस इज द यूरोट्रोपिन एंड द स्ट्रक्चर ऑफ द यूरोट्रोपिन इज रिटन लाइक दिस वे. आई विल नाउ ड्रॉ द स्ट्रक्चर ऑफ दिस वन. Here is the nitrogen and here is the CH2 and there is N and here is the CH2 and here is N, here is CH2 and here is N. Now after that this nitrogen are combining together. Now see here that what is here, CH2. And here is the CH2, and now like this way, this CH2, and here is N. So see here that in this complete structure, how many nitrogen are there? 1, 2, 3, 4. So therefore, nitrogen मैंने यहाँ पे 4 लिखे थे. CH2 कितने हैं? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So this is the heterotrophic which is used as medicinal compound. Now. If we carry the nitration of this urotropin, now see that it is very important. If we carry the nitration of this urotropin, like we have here CH2 and 6 and 4, this is called here urotropin. When this urotropin undergo the nitration with the HNO3, we will add the nitric acid. And this is called here nitration. When the urotropin undergo the nitration, do you know what we will get? We will get very explosive chemical that is called RDX. So therefore, this will give after the nitration as a RDX. This is nitrogen. Here is the CH2, and here is the CH2, and here is the CH2. Here is the CH2 and here is N and here is N. Now see that here. Here is NO2 and here is NO2 and here is NO2. And this compound is called as the RDX, which is very explosive chemical. That is, it is called here the RDX is the research development. And here is the explosive chemical. This is called RDX. So this is formed by the nitration of the urotropin, resulting into the formation of urotropin. So this is very important. And how we can prepare this RDX from the RDX? This is by the nitration of the urotropin. Students, इसके बाद हमारे पास एक और action है. If we have the 2 molecule of benzaldehyde here, this is the C6H5CHO, C6H5CHO, 2 molecule of benzaldehyde here, this is the ammonia NH3, this is the NH3, and this is the another molecule of benzaldehyde. So therefore the total 3 molecule of benzaldehyde when combined with the 2 molecule of ammonia, so we are getting here the hydrobenzamide. So exactly हम इसका मैकेनिज्म पढ़ेंगे, लेकिन मैं जस्ट इक्वेशन बताने लगा हूँ कि इस तरह से यहाँ से वाटर लॉस जो है वो देता है. तो देयर फॉर द 3 मॉलिक्यूल ऑफ द वाटर जो है अंडरगो द लॉस एंड वी गेट द हाइड्रोबेंजामाइड. तो एग्जैक्टली दिस इज ए केमिकल इक्वेशन. नाउ वी विल स्टडी द कंप्लीट मैकेनिज्म ऑफ दिस रिएक्शन, हाउ द एग्जैक्टली द मैकेनिज्म एंड हाउ वी आर गेटिंग दिस प्रोडक्ट. सो लेट्स स्टार्ट द मैकेनिज्म ऑफ दिस रिएक्शन. सबसे पहले हमारे पास C6H5, यहाँ पे C डबल बॉन्ड O, हेयर इज H. तो वी हैव टू एड हेयर द 1 मॉलिक्यूल ऑफ अमोनिया. नाउ सी दैट आउट ऑफ दिस ऑक्सीजन एंड कार्बन, ऑक्सीजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी विद रादर इलेक्ट्रोनेगेटिव टुवर्ड इटसेल्फ एंड दिस कार्बन कैरी पॉजिटिव, दिस ऑक्सीजन कैरी नेगेटिव एंड देयरफॉर दिस नाइट्रोजन विल डोनेट इट्स लोन पेयर टू दिस कार्बन. नाउ व्हाट वी विल गेट हेयर, C6H5, here is the O negative, here is the H. Now
हेयर इज एन एच टू एंड हेयर इज एच. नाउ दिस नाइट्रोजन के ऊपर जब पॉजिटिव चार्ज आएगा, बिकॉज नाइट्रोजन हैज डोनेटेड इट्स लोन पेयर, सो दैट्स वाई दिस नाइट्रोजन कैरी पॉजिटिव. नाउ नाइट्रोजन बींग एन इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट डू नॉट कैरी द पॉजिटिव, तो ये यहां से इलेक्ट्रोनेगेटिव विद्या करेगा, तो देयर फोर एच विल कैरी विद चार्ज पॉजिटिव. एंड जब एच के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा, लेकिन इस नाइट्रोजन का पॉजिटिव चार्ज फिनिश हो जाएगा बिकॉज दिस बॉन्ड कंसिस्ट ऑफ टू इलेक्ट्रॉन और ये इसके पास चले जाएंगे, तो देयर फोर द नाइट्रोजन का पॉजिटिव चार्ज जो फिनिश हो जाएगा. सो देयर फोर वी गेट हेयर द सी सिक्स एच फाइव एंड हेयर इज द ओ एच एंड हेयर इज द एच, हेयर इज एन एच, हेयर इज एच टू, दिस इज कॉल्ड एन एच टू एग्जैक्टली हेयर. नाउ व्हाट विल हैपन इन द नेक्स्ट स्टेप, सी हेयर दैट कि ये बॉन्ड यहां से लॉस हो जाएगा, OH यहां से OH नेगेटिव बाहर लॉस हो जाएगा. एंड वो कैसे, क्योंकि कार्बन सी ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा, तो ये यहां से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी विद्रॉ कर लेगा, इट विल कम हेयर OH नेगेटिव एंड देयर फोर दिस कार्बन कैरी विद चार्ज पॉजिटिव बिकॉज उसकी वैलेंसी थ्री रह गई है, वन टू थ्री, और ये बॉन्ड यहां से चला गया. और देयर फोर इन ऑर्डर टू सेटिस्फाई दिस वैलेंसी ये बॉन्ड यहां पे शिफ्ट कर जाएगा, तो देयर फोर एच विल कैरी विद चार्ज पॉजिटिव. सो यहां से ये H2O जो है वो फॉर्मेशन हो जाएगी और ये हमारे पास क्या बन गया, C6H5 और यहां पे CH डबल बॉन्ड, हेयर इज NH. तो ये हमारे पास एक मॉलिक्यूल की फॉर्मेशन हो चुकी है. नाउ व्हाट वी हैव टू डू विद द नेक्स्ट मॉलिक्यूल, तो जो नेक्स्ट मॉलिक्यूल है वो कैसे रिएक्ट करेगा, इसी तरह से जो दूसरा मॉलिक्यूल है, वी हैव टू टेक द टू मॉलिक्यूल हियर, सेम इज C6H5, यहाँ पे C डबल बॉन्ड O एंड हेयर इज द H, NH3 का दूसरा मॉलिक्यूल जो है वो भी अटैक करेगा. नाउ व्हाट विल हैपन हियर कि ये वाला बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट कर जाए, यहाँ पे आके अटैक करेगा, तो आई विल टेल दैट कि ये हमारे पास C6H5 हेयर इज O कैरी नेगेटिव, हेयर इज द H, हेयर इज द NH2 एंड दिस इज H, दिस नाइट्रोजन कैरी विद चार्ज पॉजिटिव. नाउ सेम उसी स्टेप में बता रहा हूँ, ये बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, तो देयर फोर वॉट वी विल गेट हेयर C6H5, हेयर इज द OH, हेयर इज द H एंड हेयर इज द NH, और ये H यहाँ पे है, ये बॉन्ड मैंने भी यहाँ पे बताया था, ये यहाँ पे हो गया, तो देयर फोर C6H5 एंड हेयर इज द CH डबल बॉन्ड NH. तो यहाँ पे हमारे पास दो मॉलिक्यूल, एक तो यहाँ पे आ गया और ये वाला यहां पे आया था, तो वी आर गेटिंग द टू मॉलिक्यूल ऑफ दिस. नाउ इसकी रिएक्शन जो है दोबारा से बेंजल्डिहाइड के साथ होगी. नो कैसे, लेट वी हैव हियर C6H5 एंड हियर इज द CH डबल बॉन्ड, हियर इज द NH, इसके साथ जो है बेंजल्डिहाइड का मॉलिक्यूल रिएक्ट करेगा, तो उसको हमने इस तरह से लिख लेना है C6H5. नाउ व्हाट विल हैपन हियर, दिस ऑक्सीजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो therefore it withdraw the electronegativity toward itself and this carbon carry positive. तो nitrogen will donate its lone pair to this carbon. So now see that what we will get. C6H5 CH double bond, here is N, here is H, यहाँ पे C है और यहाँ पे C के साथ यहाँ पे H भी है और यहाँ पे O के ऊपर कौन सा चार्ज आया, नेगेटिव, और यहाँ पे है C6H5. This nitrogen had its donated its lone pair and that's why this now nitrogen के ऊपर कौन सा चार्ज आएगा, पॉजिटिव, इसके ऊपर कौन सा चार्ज आएगा, पॉजिटिव. नाउ व्हाट विल हैपन हियर, ये वाला जो बॉन्ड है, ये वाला अगर इसका ये वाला बॉन्ड हम इस तरह से लिख दें, therefore ये वाला बॉन्ड जो है इसका, तो नाउ व्हाट विल हैपन हियर, द नाइट्रोजन अपनी तरफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी विथड्रॉ करेगी, तो जब ये विथड्रॉ करेगी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, तो नाउ व्हाट वी विल गेट हियर, C6H5 CH डबल बॉन्ड, हियर इज द N एंड हियर इज द C, हियर इज OH, ये वाला H पॉजिटिव इस O के साथ आके कंबाइन कर जाएगा बिकॉज O कैरी नेगेटिव एंड दिस फोर H विल कैरी पॉजिटिव, एंड यहां पे आ गया यहां पे CH और यहां पे C6H5 इज देयर. स्टूडेंट इसके बाद हमने दोबारा जो नेक्स्ट मॉलिक्यूल है C6H5 CH डबल बॉन्ड, हेयर इज NH, इसकी एडिशन करनी है. यहाँ पे ये कार्बन से ये ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ये यहाँ पे OH की फॉर्म में बाहर निकल जाएगा, कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा, ये नाइट्रोजन अपनी लोन पे इसको डोनेट करेगी. नो सी हियर दैट व्हाट वी विल गेट, C6H5
हियर इज द सी एच डबल बॉन्ड, हियर इज एन, इसके साथ यहाँ पे सी एच है ही है, ये वाला सी सिक्स एच फाइव, ये सारा का सारा एस एच लिख देना है, ये वाला दूसरा मॉलिक्यूल आ गया यहाँ पे, हियर इज एन, इसके साथ यहाँ पे एच है, सी सिक्स एच फाइव, यहाँ पे सी एच डबल बॉन्ड। नाउ सी हियर दैट नाइट्रोजन ने अपने लोन पे डोनेट कर दिए, तो नाइट्रोजन के ऊपर कौन सा चार्ज आएगा, पॉजिटिव, यहां से ये OH नेगेटिव निकला था। नाउ नाइट्रोजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज जो है वो नहीं आता, क्योंकि नाइट्रोजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, ये यहां से इलेक्ट्रोनेगेटिव विद्या करेगा, सो देयरफॉर ये वाला एच पॉजिटिव लॉस हो जाएगा, ये दोनों आपस में कंबाइन करके क्या बनाएंगे, वाटर, एंड एज अ रिजल्ट वी विल गेट द प्रोडक्ट हेयर सी सिक्स एच फाइव, हेयर इज सी एच डबल बॉन्ड, हेयर इज एन, सी सिक्स एच फाइव सी एच डबल बॉन्ड एन, हेयर इज द सी एच एंड सी सिक्स एच फाइव, सो दिस इज द रिक्वायर्ड प्रोडक्ट विच इज कॉल्ड द हाइड्रो बेंजामाइड, सो दिस इज द कंप्लीट मैकेनिज्म ऑफ दिस रिएक्शन। सो थैंक यू स्टूडेंट, इफ यू लाइक माई वीडियो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल, थैंक यू।